जी प्यारे व्यूवर अस्सलाम वालेकुम। जी प्यारे व्यूवर, आज की वीडियो हमारे एप्सन L3250 के हवाले से है, प्रिंटिंग मशीन के। तो ये प्रिंटर हमारी जो ना ऑन नहीं हो रही थी, यानी जितने भी हम इसके पावर ऑफ जो बटन है इसके ऊपर हम ऑन कर रहे थे, ये ऑन नहीं हो रहा था, बिल्कुल डेड था। तो हमारे पास और भी एक प्रिंटर था जिसका पावर हमने निकाला है। ये आप देख सकते हैं, ये एक पावर हमने दूसरे इस प्रिंटर से निकाला है। आप देख सकते हैं कि इसका हमने निकाल के इसके ऊपर लगा दिया है ट्राई के लिए, क्योंकि हमारा ये प्रिंटर ऑन नहीं हो रहा था। ये इसका अपना वाला है, ये हमने खोल के इस तरह रखा हुआ है। तो जब हमने जो ना ये अपने से जो ना ऑन नहीं हो रहा था, ऑफ था, तो ये जब हमने इसको लगाया है तो इसके साथ फिर जो ना ऑन हो गया, हमारा प्रिंटर बिल्कुल ओके हो गया, चल रहा है। अभी इसको अभी जो ना रिपेयर करते हैं, यानी इसके अंदर कुछ गड़बड़ है, इसी वजह से जो ना ये प्रिंटिंग मशीन ऑन नहीं हो रहा है। पावर ऑफ के लिए बहुत सारे यूट्यूब में वीडियो आप देख सकते हैं, लेकिन वो हक की ये वीडियो नहीं होते हैं, फेक वीडियो लोग बनाते हैं। तो मैंने ख़ुद भी सर्च किया, मैंने देखा कि इस तरह का कोई वीडियो मुझे नहीं मिला जो अच्छी खासी वीडियो हो। तो ये जो पावर की है, जहाँ इसके साइड में लगता है, तो मेरे पास दूसरा प्रिंटर था, तो इसीलिए मैंने उसका जहाँ पर लगा दिया तो फ़ौरन मेरा जो ना प्रिंटर चालू हो गया। मुझे पता चला है कि मेरे प्रिंटर में इस चीज़ में ख़राबी है। अगर आपकी प्रिंटिंग ऑन नहीं हो रहा है तो आप इस चीज़ को जो ना गौर से देखें और इसको या उस्ताद से रिपेयर करवाएं या ख़ुद इसको चेक करें कि इसके अंदर कोई गड़बड़ है, इसी वजह से आपकी प्रिंटिंग जो ना मशीन ऑन नहीं हो रहा है। इस टाइम में ये दूसरे का मैंने लगा दिया, तो मैं जहाँ आपको दिखाता चलूँ, मैं इसको यहाँ से आप देख सकते हैं फ़ौरन ये ऑन हो रहा है, आप देख सकते हैं यहाँ। तो हेड को भी देख सकते हैं, हेड में थोड़ी बहुत मूव हो रहा है। ये बिल्कुल नया मशीन था, अभी जो ना इसके ऊपर आप देख सकते हैं ये स्टिकर वगैरह भी रखे हुए हैं। बिल्कुल नया मशीन मैंने लिया था, लेकिन ये सुबह जब मैंने शाम को बंद किया, सुबह जब मैंने ऑन किया तो ऑन नहीं हो रहा था, तब जाके मैं भी परेशान हो गया। अभी जो ना मेरे पास दूसरा प्रिंटर था, उसका जो ना पावर ये पावर की जो लगा हुआ है, इसके जो ना तार आप देख सकते हैं जहाँ पे लगते हैं, 4 तार है इसके, यहाँ पर लगते हैं। तो इसको जो ना मैंने वो दूसरे का निकाल के इसके ऊपर लगा दिया। अभी जो ना प्रिंटिंग आप देख रहे हैं, मशीन बिल्कुल हमारा ओके है। अगर हम इसको प्रिंटिंग देंगे तो प्रिंटिंग बिल्कुल ये निकाल देगा। मैंने पहले से चेक किया, ये प्रिंट मैंने इसको दिया है। ये हमारे पास बहुत सारे एप्सन की मदरबोर्ड भी रखे हुए हैं, कभी हमारे मशीन वगैरह ख़राब होते हैं तो हम उसको जो ना इधर घर में बनाते हैं। तो ये मशीन अभी हमारा इस तरह ओके हो गया। ये आपके लिए एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो है। ये इस तरह के वीडियो बिल्कुल यूट्यूब के अंदर मैंने नहीं देखा है, मैंने खुद सर्च किया है। तो लोग नहीं बताते हैं, इधर उधर घुमा के वीडियो जो ना बताते हैं, लेकिन हम ऐसा बंदे नहीं हैं, हम सीधा बताएंगे। आपकी ये जो पावर वाली है ये आपका ख़राब होगा तो फिर आपकी जो ना प्रिंटर नहीं चलेगी। आपको इसको तब्दील करना होगा या कोई दूसरे भाई से मंगवा के उसको लगाना है या इसको रिपेयर करना है। तो दोस्तों, कैसा लगा वीडियो? अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, मुझे दे दें इजाज़त। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।